हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आई होप कि अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आजकल सर्दियाँ आ चुकी हैं तो बच्चों को सर्दी खांसी लगा रहता है, बड़े बूढ़ों को कमर दर्द घुटने दर्द ये सब लगा रहता है। तो इसके लिए मैंने आज एक अच्छा आंवला का ऐसा समझ लो कैंडी बनाया है जो कि साल भर आप घुटना कमर दर्द से छुटकारा पा जाओगे इसे खाकर। तो इसके लिए क्या करना है, मैंने 5 आंवला ले लिया है, इसमें पानी डाल दिया है और इसको थोड़ी देर हम अच्छे से पानी में डुबो कर रखेंगे थोड़ी देर के लिए। क्या होता है कि आजकल बहुत ही कमर दर्द घुटना दर्द अक्सर लोगों को ये प्रॉब्लम हो जा रही है। तो अभी ठंडे में ये आंवला बहुत आ रहा है तो इसका हम बना कर रखेंगे। देखिए इस तरह मैंने नमक डाल दिया है, थोड़ी देर नमक डालकर आप छोड़ दें। थोड़ी देर के लिए इसे हम नमक डालकर ऐसे छोड़ देंगे। उसके बाद हम सबको निकाल लेंगे एक प्लेट में। आप इसको लगभग 15 मिनट के लिए नमक में डालकर छोड़ दें। उसके बाद एक प्लेट में सारा निकाल लें और उसके बाद क्या है कि इसमें आप देखते होंगे आंवला में अक्सर कट बना हुआ रहता है, तो उसी कट पे हम चाकू लेकर तरह से कट लगा देंगे। इसलिए हम कट लगा रहे हैं क्योंकि इसको जब हम बॉईल करेंगे तो इसमें अच्छे से नमक पानी ये सब चला जाए। तो मैं कह रही थी कि आजकल घुटना कमर दर्द ये सब बहुत लगा हुआ है, तो इसको जब हम बनाएंगे, इसका जब सेवन करेंगे तो क्या होगा, साल भर बच्चों को भी सर्दी खांसी इन सब से छुटकारा मिलेगा और आप बड़ों को भी बहुत फ़ायदा होगा। इस तरह से हम चाकू की नोक से हल्का हल्का होल कर देंगे। बचाकर आप करिएगा, हाथों में न लग जाए। आप चाहे तो फॉक से भी कर सकते हैं, मैं चाकू से ही कर ले रही हूँ। तो इस तरह से सावधानी पूर्वक इसको कर लेना है होल। इसमें इसलिए होल कर रहे हैं क्योंकि जब हम इसको बॉईल करेंगे तो इसके अंदर सारा अच्छे से नमक चला जाए। तो देखिए सारे में होल हो गया है। अब चलते हैं, वो जो हमने नमक वाला पानी रखा था उसी में इसको फिर से डाल देंगे। ठीक है, तो देखिए सारा मैंने डाल दिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ, गैस पे चढ़ा देंगे इसे और इसे कुछ देर बॉईल कर लेंगे। देखिए जब तक इसमें बॉईल आ जाएगा तब तक इसे आप गैस पर ही रखें। थोड़ा ये जब बॉईल होकर हल्का, बहुत ज़्यादा नहीं, सॉफ्ट हो जाएगा थोड़ा, तब तक इसे बॉईल करना है। देखिए आप देख रहे होंगे इसमें बॉईल आ चुका है और इस तरह से हम देख लेंगे कि ये हल्का सा, देखिए फॉक से मदद से मैंने देखा कि इसमें बहुत आसानी से ये कट जा रहा है। तो फिर अब इसे हम गैस बंद कर देंगे और इसे ले आएंगे। फिर इसको हम बाहर निकालेंगे सारे आंवले को एक प्लेट में। एक एक करके सारे आंवलों को बाहर निकाल लें और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप जब एक बार इस तरीके से मेरे तरीके से बनाकर देखें, ये क्या होगा कि आप बहुत दिन तक इसको बनाकर किसी एयर कंटेनर में रखकर आराम से खा सकते हैं। कोई फ्रीज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से सारा निकालेंगे, पानी नहीं रहना चाहिए, पानी बिल्कुल सूख जाना चाहिए। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं, तब तक आगे की तैयारी करते हैं। तो चलिए इसमें और क्या चाहिए मैं बताती हूँ। इसके लिए हमें और चाहिए ये अजवाइन। मैंने 1 चम्मच अजवाइन लिया है। अजवाइन जोड़ों के दर्द घुटनों के दर्द में बहुत लाभदायक। और ये आधा चम्मच जीरा लिया है। जीरा भी जो है बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए। और ये देखिए मैंने लिया है अदरक। अदरक तो सर्दी खांसी इन सब में बहुत ही गुणकारी है। तो बस 1 टुकड़ा अदरक लेना है
अदरक को अच्छे से छील लेना है। आप चाहे तो नहीं भी छील सकते हैं, पर छील लेने से ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। इस अदरक का तो इतना गुणकारी है कि इसका छिलके में भी बहुत गुण है, पर हम छील लेते हैं तो ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा। तो अच्छे से छील लें, उसके बाद इसको हम या तो कद्दूकस कर लें या फिर आप इसको कूट भी सकते हैं, कूट कर ले लें। तो मैं ऐसे कूट कर ही ले रही हूँ। आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं, कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो इस तरह से कूट कर अच्छे से कूट लेने से क्या होगा, ये इसका जो जो भी ये इसका रस है ये अच्छे से जाएगा आंवले में। तो ये देखिए मैंने इसे कूट लिया है। अब इसमें थोड़ा सा, एकदम थोड़ा सा नमक डाल दूँगी। नमक भी हमारे हड्डी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, ऐसा नहीं है। इस लेकिन ज़्यादा भी किसी भी चीज़ का सेवन नहीं करना चाहिए। तो ये मैंने हल्का नमक डालकर इसको साइड रख दिया है। अब जो हमने आंवला ठंडा होने के लिए रखा था, तो कद्दूकस कर लेंगे। सारे आंवलों को कद्दूकस कर लेंगे। देखिए इस तरह से पतले वाले जो होल है उससे कर लें। इस तरह से सारे आंवले को कद्दूकस कर लिया है मैंने, आप देखिए, ठीक है। और अब इसमें चाहिए हमें काला और सफ़ेद तिल, दोनों मैंने मिक्स कर लिया है। आप चाहे तो सिर्फ सफ़ेद तिल भी ले सकते हैं, सफ़ेद या फिर काला तिल भी ले सकते हैं। मैंने दोनों मिक्स कर ले लिया है। ये इतना नहीं, बस 1 चम्मच भर या 2 चम्मच, इतना ही हम इसका यूज़ करेंगे। तो अब चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। हम एक कढ़ाई ले लेते हैं, कढ़ाई में तिल को डाल दिया है, गैस पर चढ़ा दिया है। अब देखिए ये चटकने लगा है। जब ये अच्छा से हल्का ब्राउन होकर भुन जाएगा, तिल को अच्छे से ब्राउन होकर भून लेना है। आप देख सकते हैं कि कैसे चटक रहा है ये तिल। तो बिना भुने हुए तिल को आप डालिएगा तो फिर इसका स्वाद नहीं आएगा और इसका गुण भी नहीं आएगा। तो ये देखिए ये मैंने तिल को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने कद्दूकस करके आंवला रखा था, उसको डाल देंगे। फिर अच्छे से मिला लेंगे, थोड़ी देर चला लेंगे इसको। वो जो अदरक कूट कर रखा था उसको भी डाल दिया है और सबको अच्छी तरह से भून लेंगे। ये जो मैं बना रही हूँ ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही गुणकारी है। इसको आप बनाकर बहुत दिन तक भी रख सकते हैं, कोई टेंशन नहीं। उसके बाद ये जो जीरा और अजवाइन रखा था इसको भी डालकर हम थोड़ी देर के लिए भूनते रहेंगे। जब हल्का ब्राउन हो जाएगा सारा, तब तक हम इसे, जब तक ये ब्राउन ना हो जाए जब तक इसको भूनते रहेंगे। उसके बाद इसमें हम आधा कटोरी भर पानी डाल देंगे ताकि ये जो भी तिल वगैरह है अच्छे से सीज जाए। और फिर हम इसमें डालेंगे गुड़। ये मेरे पास है गीला वाला गुड़, आप चाहे तो वो ढेले वाला गुड़ होता है वो भी डाल सकते हैं, पर चीनी ना डालें, ये ध्यान रखें। चीनी हमारे सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, गुड़ तो फ़ायदा ही करता है। और जाड़ा में गुड़ खाना भी चाहिए, हमारे हड्डियों के लिए गुड़ बहुत ही अच्छा रहता है। ख़ास करके बच्चों को तो गुड़ ज़रूर ही देना चाहिए ठंडों में। तो इस तरह से सबको मिला लें, गुड़ को भी। ये जो मैं बना रही हूँ इसको आप एक बार ज़रूर बनाकर और खाकर देखें। तो ये देखिए सारा पानी इसका सूख चुका है, सिर्फ गुड़ और तिल आंवला ये रह चुका है और एकदम पानी इसमें नहीं रहने देना है। उसके बाद इसको एक किसी भी आप कंटेनर में, जार में डाल कर रख लीजिए मुरब्बा की तरह। ये थोड़ा आधा चम्मच करके सुबह शाम खाइए। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, बूढ़ों के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो प्लीज़ एक बार आप बनाकर ज़रूर देखें।